अस्सलाम वालेकुम। होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद तहसीन अनवर, सबको रमज़ान मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह सबके रोज़े सही जा रहे हैं। जो मेरे चैनल पे नए आए हैं वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको फ़ायदा दे सके। आज का हमारा टॉपिक है ड्रोसरा। होम्योपैथिक में ड्रोसरा बहुत अहम मेडिसिन है। खांसी, बलगमी झिल्लियों और जितने भी सांस से रिलेटेड डिजीज़ हैं उन पे बहुत अच्छा असर करती है। हत्ता कि टीबी तक को ड्रोसरा से ठीक किया जा सकता है। ड्रोसरा होम्योपैथी की बहुत अहम मेडिसिन है, जिसमें बलगमी मजाज के लोग, बलगमी खांसी जिससे आती है, जिससे बलगम पैदा होती है, लेटने से बहुत ज़्यादा होती है। आजकल का जो सीज़न है समोसे पकौड़ों का रमज़ान में अफ्तारी के बाद, उसके लिए बहुत अहम मेडिसिन है। अपनी नई वीडियो में इंशाल्लाह आपको एक नई मेडिसिन का तारुफ करवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम।